अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका भाई ज़हीर अब्बास और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल मदनी ऑटो एंड टेक्निकल टीच। तो आज मेरे पास ये 125 मोटरसाइकिल है जिसकी चैन से टिक टिक की आवाज़ आ रही है। तो हम इसकी चैन को देखते हैं। आप देख सकते हैं कि इसके चैन भी ठीक है और इसकी गरारी भी तकरीबन ठीक है। तो हम इसको खोल के देखेंगे कि इसमें क्या मसला आ रहा है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मैं इसका टायर खोलूँगा। टायर खोलने के लिए इसका ये एक नट लगा हुआ है एक्सल का, इसको खोल लेंगे। ये ब्रेक लीवर खोल लेंगे और यहाँ नीचे एक काबला लगा हुआ है, इसको खोलेंगे। सारे नट खोलने के बाद इसके एक्सल को निकाल लेंगे। अब इसका चैन उतार के टायर को बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गरारी में बहुत ज़्यादा प्ले आ रही है। और इस जगह पे आप देखें तो इस काबले को रगड़ पड़ी हुई है। तो आई थिंक ये चिमटे के साथ रगड़ खा रहा है। चिमटे को देखते हैं। यहाँ पे आप चिमटे को देख सकते हैं कि इस जगह पे ये सारा रगड़ा हुआ है। तो इसकी आवाज़ करने की वजह यही नज़र आ रही है। तो गरारी को खोल के देखते हैं कि इसमें इतनी प्ले क्यों आ रही है। ये बाहर निकालने के लिए इस लॉक को हम बाहर निकालेंगे। अब गरारी को बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ ऊपर की जगह से हमारा हब कट चुका है जिसकी वजह से गरारी ऊपर की तरफ आ जाती है और चिमटे के साथ जब हम इसमें गरारी लगा के ऊपर लॉक लगाते हैं तो हमारी गरारी यहाँ नीचे प्रेस हो जाती है। लेकिन जब मोटरसाइकिल चलता है तो इस प्ले की वजह से गरारी ऊपर की तरफ उठ जाती है। जब ऊपर की तरफ उठती है तो ये चिमटे के साथ जाके लग जाती है। यहाँ पे देखें तो ये जगह बहुत लूज़ हो चुकी है। यहाँ पे एक की बजाय दो लॉक आ जाएंगे। तो हम इसका सलूशन ढूंढेंगे कि इसका हम क्या हल कर सकते हैं। गरारी को हम वापस लगा लेते हैं और इसके लॉक को भी वापस लगाते हैं। अब आप देखें कि यहाँ इसमें कितनी ज़्यादा प्ले आ रही है। उसके लिए हम एक लॉक और लेंगे और इस लॉक को इस लॉक के ऊपर लगा देंगे। पहले इसमें एक लॉक लगा हुआ था, अब हम इसमें दो लॉक लगा देंगे। इसका कट इतना बड़ा हो चुका है कि यहाँ आसानी के साथ एक की जगह दो लॉक लग गए हैं। तो अब इसकी प्ले अगर देखें तो अब गरारी नीचे की तरफ प्रेस होकर फिक्स हो चुकी है और अब इसके काबले चिमटे के साथ टच नहीं होंगे। तो अब टायर को वापस मोटरसाइकिल में लगा के चेक कर लेते हैं। टायर को वापस लगाने के बाद हम इसके नट काबले दोबारा से लगा देंगे। सारे नट जो हमने खोले हैं इनको अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद आपको दिखाता हूँ। अब आप देखें तो यहाँ चिमटे से गरारी काफ़ी हद तक पीछे हट चुकी है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी फ़र्क पड़ चुका है। तो अब ये चिमटे के साथ टच नहीं होगी और ना ही इसकी आवाज़ पैदा होगी। तो
तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया।